बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, पंजाब एग्रीकल्चर में खुश आमदीद। किसान भाइयों के लिए बहुत ही कमाल की खुशखबरी लेकर हाज़िर हुए हैं। जैसा कि आप सबको मालूम था कि पंजाब हुकूमत ने बजट में ऐलान किया था कि ज़मींदार पर, उनके ज़रूरी आलात पर या मशीनरी पर, ट्रैक्टर वगैरह पर कोई भी न्यू टैक्स जो है वो नहीं लागू किया जाएगा। लेकिन मिलर ट्रैक्टर वालों ने जो अपने रेट थे वो चंद रोज़ पहले बढ़ा दिए थे, ज़्यादा कर दिए थे। तकरीबन ट्रैक्टर का रेट जो था 1 लाख रुपए ज़्यादा कर दिया था। तो खुशखबरी की बात किसान भाइयों के लिए ये है कि मिलर ट्रैक्टर ने जो अपने रेट बढ़ाए थे वो वापस ले लिए हैं। पहले वाली जो रेट थे, पहले वाली कीमत थी, वो अब बरकरार है। तो अगर वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें। अगर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर दें ताकि हमारी आने वाली नई वीडियो आप तक पहुंचती रहे। तो सबसे पहले आपको बताते चलते हैं कि MF 240 के बारे में। इसके रेट में 51,700 का इजाफ़ा किया गया था, लेकिन अब इसकी वही पुरानी कीमत है 10,34,000 रुपया। जी अब आपको 10,34,000 रुपये में मिलेगा। इसी तरह आगे आ जाता है जी MF 350। इसके रेट में 56,500 का इजाफ़ा किया गया था, जो अब कंपनी ने वापस ले लिया है। ये अब 11,30,000 में आपको मिलेगा, जो कि पुराना रेट है इसका, उसी पर मिलेगा। इसी तरह आगे आ जाता है जी MF 360। इसके जो रेट में इजाफ़ा किया गया था 61,250 रुपये था, जो कि अब वापस ले लिया गया है और अब आपको इसी पुरानी कीमत में मिलेगा 12,25,000 रुपये में। ये वही पुरानी कीमत है जो पहले थी। इसी तरह आगे आ जाता है जी 360 4 व्हीलर ड्राइव। इसके रेट में 86,100 रुपये इजाफ़ा किया गया था, लेकिन अब वही पुराना रेट 17,22,000 रुपये में ये आपको मिलेगा। 17,22,000 रुपये ये है इसका पुराना रेट और अब आपको ये इसी रेट पर मिलेगा। फिर आगे आ जाता है जी MF 375। इसके रेट में 77,000 रुपये इजाफ़ा किया गया था, लेकिन ये अब आपको मिलेगा वही पुराने रेट में 15,40,000 रुपये में। इसकी जो न्यू प्राइस है अब 15,40,000 रुपये है, ये अब आपको पुराने रेट में मिलेगा। इसी तरह आगे 375 4 व्हीलर ड्राइव। इसमें इजाफ़ा किया गया था 99,400 का, जो कि अब वापस ले लिया गया है। इसकी जो नई प्राइस है वही पुराने वाली 19,88,000 रुपये है, जब आपको 19,88,000 रुपये में पुराने वाले रेट पर मिलेगा। इसका जो इजाफ़ा किया गया था वो भी वापस ले लिया गया है। इसी तरह 385 4 व्हीलर ड्राइव है। इसका जो रेट था उसमें जो इजाफ़ा किया गया था 1,06,000 का था और उसकी जो पुरानी कीमत है 21,20,000 रुपये थी। ये आपको पुरानी कीमत में ही मिलेगा, 21,20,000 रुपये में मिलेगा। जो इजाफ़ा था वो इसमें वापस ले लिया गया है। इसी तरह आगे आ जाता है जी MF 260। इसकी कीमत में 59,250 रुपये इजाफ़ा किया गया था, जो कि अब वापस ले लिया गया है। ये अब आपको वही पुरानी कीमत पर मिलेगा, जो कि इसका पुराना रेट था 11,85,000 रुपये। इसका पुराना रेट था, अभी आपने नया लेना है तो आपको 11,85,000 रुपये में ही मिलेगा। जो इजाफ़ा किया गया था वो इसको वापस ले लिया है कंपनी ने। इसी तरह आगे आ जाता है जी MF 385। इसके रेट में 80,500 रुपये इजाफ़ा किया गया था, जो कि अब वापस ले लिया गया है। जब आपको वही पुराने रेट पर मिलेगा, जो कि इसका पुराना रेट था। वो पुराना रेट जो था 16,10,000 रुपये था, ये अब आपको 16,10,000 रुपये में ही मिलेगा। तो ये थे मिलर ट्रैक्टर के रेट्स, जिनमें जो कि इन्होंने इजाफ़ा किया था, जो अब वापस ले लिए गए हैं, जो कि एक बहुत ही अच्छा इक़दाम है। बाकी पुराना हम जब ले रहे थे इसी रेट पर ले रहे थे तो वो भी महंगा था, लेकिन खुशखबरी की बात यह है कि चलो जो उन्होंने इजाफ़ा किया था कम से कम वो तो वापस लिया। तो किसान भाइयों के लिए बहुत ही खुशखबरी की बात है ये कि तकरीबन हर ट्रैक्टर में 50,000 लाख रुपए इजाफ़ा किया गया था, तो वो अब इन्होंने वापस ले लिया है। उम्मीद करते हैं कि वीडियो आपको बहुत अच्छी लगी होगी, बहुत पसंद आई होगी। इसी के साथ अपने मेज़बान मोहम्मद दानिश को इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफिज़।